कॉफ़ी शॉप मिल जाए तो क्या मज़ा आ जाए। तो रात को हम रुके नियर टू गोल्डन साई माउंटेन, गॉड साई माउंटेन। इस हॉस्टल में डॉर्मिटरी भी, बेड पे बहुत सालों बाद डॉर्मिटरी रूम में सोए और ये प्यारे नज़ारे। रात भर बहुत बारिश गिरी, बहुत बारिश गिरी। कुछ लोग तो यहाँ पे टेंट में भी रुक गए बच्चों को लेकर। बहुत बारिश गिरी थी, अभी बारिश थोड़ी सी रुक गई है। तो अभी फिर से जाएंगे टूवर्ड्स गॉड साई माउंटेन। ये वहाँ से आगे ही है जहाँ पे जो झुग्गी जो झोपड़ी दिख रही है ना, वहीं पर है। तो वहीं पर हमें जाना है और एक बार दर्शन लेंगे, मौका मिले तो ड्रोन उड़ाएंगे और फिर जाएंगे हाजियांग की ओर। और वो रहा अपने सामने गॉड साई माउंटेन। यही हो जगह है भाई। देखते कितना आगे जा सकते हैं। ज़्यादा आगे नहीं जाएंगे, थोड़ा सा आगे जाएंगे। एक्चुअली नीचे जाने से ज़्यादा मज़ा ऊपर से, दूर से। थोड़ा दूर रुकेंगे और यही से मजा लेंगे नज़ारों का। मतलब दूर से काफी खूबसूरत दिख रहा है, नजदीक जाने की जरूरत ही नहीं है। नजदीक जा भी सकते हैं, कीचड़ वाला पात है, पर कोई उतरने की जरूरत नहीं है। इस खूबसूरत प्यारी सी जगह को करते हुए बाय बाय। आज अपने को बहुत लंबी राइड मारनी है, बहुत लंबी। अकॉर्डिंग टू गूगल मैप्स 6 घंटे लगते हैं, तो अपना ब्रेक्स वगैरह लेकर 8 घंटे लगेंगे। और अभी ऑलरेडी 10 बज चुके हैं, तो अभी अपने को जल्दी करनी पड़ेगी और निकलना होगा अपनी मंजिल की ओर। वैसे तो मन नहीं कर रहा है ये नज़ारा जगह छोड़ के जाने का, बट क्या करें, जाना पड़ेगा अपने को। काम ही कुछ ऐसा है अपना। और आज मौसम भी बहुत खराब है भाई, बहुत खराब, गजब का खराब है। मतलब आधी सारी घटनाएं होनी थी। चलो कोई नहीं।
अपने वियतनाम राइड में पहली बार ऑफ रोडिंग का एक्सपीरियंस कर रहा हूँ मैं। और वो भी मतलब सिर्फ 2-3 किलोमीटर ही होंगी हाईवे से। तो पूरे राइड में मतलब कहीं पे ऑफ रोडिंग मिले नहीं। वियतनाम मतलब रास्तों के मामले में अपने से काफ़ी आगे है। काफ़ी आगे है, रास्ते काफ़ी अच्छे हैं और उनकी मतलब कवरेज भी काफ़ी अच्छा है। पहली बार ये ऐसा ऑफ रोड देख रहा हूँ मैं, बट वो भी 2-3 किलोमीटर का होगा।
भाई आगे का नज़ारा देख रहे हो, रोड टू हेवन, मतलब सीधा रास्ता जा रहा है बादलों में। ये बहुत ही खतरनाक नज़ारा है। सीधा खाई में पूरे बादल उतर आए हैं और रास्ता जा रहा है उस तरफ। बहुत प्यारा नज़ारा है। और अमेजिंग बात यह है कि अब जो रोड से हम जा रहे हैं, ये रोड चाइना के बॉर्डर से सट के जा रहा है। तो पहाड़ों में एक तरफ चाइना है, एक तरफ वियतनाम है। रोड टू हाजियांग, बहुत खूबसूरत सफर है भाई। ये सुबह के 11:30 बजे है और मैं यकीन नहीं कर रहा हूँ कि ऐसा खतरनाक नज़ारा है। अब बस एक कॉफ़ी शॉप मिल जाए जहाँ पर हमें ब्रेक लेंगे। ऐसे ही परफेक्ट स्पॉट पे एक बढ़िया सा कॉफ़ी शॉप मिल जाए तो क्या मज़ा आ जाए। बाइक के साथ और घर वालों को भी वीडियो कॉल कराया, दर्शन कराए ऐसे बढ़िया नज़रों का। अब उतरते हैं, चलो। काफ़ी काफ़ी बढ़िया जगह है, मतलब जाने का मन नहीं कर रहा है, पर अपना आज का सफ़र जो है, आज की राइड जो अपनी बहुत ही लंबी होने वाली है। और पहाड़ों वाली राइड है इसलिए लंबी, मतलब किलोमीटर का ज़्यादा है नहीं। जैसे कि आप मैप में देख रहे हैं, अभी हम लोग यहाँ पर है
और जो ये सब लिखा हुआ है ये चाइनीज़ लैंग्वेज में, तो यहाँ पर है चाइना और यहाँ पर है हम वियतनाम। और हमारी रोड ऐसी जाने वाली है जो चाइना के गाँव से सट के जाने वाली है। तो S518 जो है चाइनीज़ रोड है। और यहाँ पर बहुत इंटरेस्टिंग बात है, वियतनामीज एंड चाइनीज सिटीजन्स विथ वेरी लेस पेपर वर्क कैन ट्रैवल 50 किलोमीटर्स इन ईच अदर्स टेरिटरी। और उससे अंदर जाना है तो वीजा लेना पड़ेगा। तो इनके साथ इनका अलग डिप्लोमेटिक रिलेशन है।